नमस्कार, मैं न्यूज़ रूम से मैं नाजमान। चलिए बड़ी खबर पर चलते हैं। आदिवासी संघ के नेता बबलू बास्की ने आदिवासी दिवस पर नीतीश कुमार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि शिक्षा व्यवस्था आदिवासी समाज को से दूर कर दी गई है। ऐसे आदिवासी समाज के नाम पर करोड़ों रुपए का फंड अप्रोच होती है, मगर धरातल पर आदिवासी समाज को उसका लाभ नहीं मिल पाता है। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि नीतीश कुमार की बिहार में दोहरी नीति की वजह से आज बिहार की शिक्षा व्यवस्था चरमरा गई है। ऐसे में सीधा नीतीश कुमार पर सवाल खड़ा तो होता ही है। नीतीश जी ने अब तक बिहार को व्यवस्था पर, शिक्षा पर या किसी भी धार स्थल पर अब तक बेहतर नहीं कर पाया है, भले ही नीतीश जी डंका पीट रहे हों। एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कहते हैं कि बिहार में शिक्षा व्यवस्था के लिए हर साल आदिवासी समाज के लिए करोड़ रुपए का फंड अप्रोच कराती है। तो ऐसे में अगर फंड अप्रोच होती है तो क्यों नहीं धरातल स्तर पर शिक्षा व्यवस्था गुणवत्ता में नहीं बदल पाया? आखिर कहीं ना कहीं सिर्फ और सिर्फ सरकार की लोथापोती की वजह से बिहार में शिक्षा व्यवस्था चरमरा गई है, जिसमें आदिवासी समाज शिक्षा व्यवस्था से कोसों दूर है और यहाँ के लोगों में जागरूकता की कमी है, जिसके कारण सिर्फ सरकार अपनी वोट बैंकिंग की राजनीति करती है। चुनाव के दरमियान में आदिवासी समाज को लंबे सपने दिखाकर वोट लेने की राजनीति हमेशा से की जाती है। क्या कुछ कह रहे हैं बबलू बास्की, इस न्यूज़ के माध्यम से हम आपको सुनवाते हैं। हाँ मेरा ना बबलू जी, आदिवासी समाज का जो है ये 27वां स्थापना दिवस मनाया जा रहा है। हालांकि विश्व अंतर्राष्ट्रीय देश है अमेरिका में 1994 में मनाया गया था। अब जो है आप लोग 2020 और 21 के लास्ट में मनाया जा रहा है। क्या है उसका उद्देश्य, क्या है और देशवासियों को क्या उद्देश्य देना चाहेंगे इसको लेकर के? देखिए, सबसे पहले तो मैं आपका न्यूज़ चैनल वाले को दिल से धन्यवाद देता हूं, जो हमारे आदिवासी समाज के जो परंपरा है, जो लोगों तक आप दर्शाते हैं। तो जब से हमारा देश आज़ाद हुआ है आज तक आदिवासी समाज के लोग पिछड़े ही हैं। इसीलिए लगातार हम आवाज़ उठा रहे हैं आदिवासी समाज को आगे लाने के लिए। आप देखिए ना, आदिवासी समाज के लिए यहाँ की जो सरकार है सिर्फ और सिर्फ अपना वोट के लिए इस्तेमाल करते हैं आदिवासी समाज के लोगों को। अब अच्छे से देखिए, शिक्षा के लिए जो उन लोग के लिए स्कूल नहीं है, यूनिवर्सिटी नहीं है, जिसके वजह से हमारे समाज के लोग आज भी पिछड़े में गिनती आते हैं, जो शिक्षा से वंचित रखा गया है। तो इसीलिए हम लोग आदिवासी समाज को आगे लाने के लिए एक मुहिम चला रहे हैं और लगातार जो है मीडिया के सहारे से उन जगहों पर पहुंचाया गया। हम लोग खुद पहुंचे जब कभी हम लोगों ने सोचा भी नहीं था कि ऐसे भी जगह है आदिवासी समाज जहां सड़कें नहीं हैं, नहर के बीच में बसे हुए हैं, टापुओं में हैं, वहां कोई कन्वेंस नहीं है सरकार का। और नहीं, बिहार में सुशासन बाबू का कहना है कि हमने बिहार में विकास धरातल पर लाया है। नहीं लगता कि बिहार में विकास धरातल पर आया है? देखिए, सुशासन बाबू का कहना है कि मैं विकास कर रहा हूँ आदिवासियों के लिए, दलितों के लिए। तो आखिर उनका विकास दिख क्यों नहीं रहा है? जमीनी स्तर पर, धरातल पर दिखता क्यों नहीं है? हर जगह देखिए शिलान्यास का बोर्ड लगा हुआ है। तो शिलान्यास का बोर्ड लगा हुआ है तो उसका मतलब क्या है? जो महीना दिन के अंदर में बन जाना चाहिए सड़क वहाँ। तो आज तक 6 महीना साल भर होने जा रहा है, आज तक वैसे का वैसे पड़ा हुआ है। तो अगर वो विकास कर रहे हैं तो जमीनी स्तर पर दिखना चाहिए। बबलू बास्की जी, आपको नहीं लगता है कि वोट की बारी थी इसलिए वोट दिखा के हम चमका करके लोगों से वोट मांगेंगे? हाँ, लगता वही है, जो कि वो सिर्फ वोट बैंक के लिए अपने आदिवासी समाज के, या फिर तो ऐसा भी तो आप भी ना कर सकते हैं। जब विधायक बन जाएंगे, दूसरी बार चुनाव लड़ना होगा तो आप भी तो ऐसे ही करेंगे ना, वोट दिखाएंगे, हम वोट लगा दिए, रोड बनेगा आपके यहाँ, बस जनता खुश होकर वोट देगा। नहीं, वैसा कोई बात नहीं है। तो हम तो खुद गरीबों के लिए, हक और अधिकार के लिए लड़ रहे हैं शुरू से। आपको नहीं जरूरत पड़ेगा कि वोट लगाएं हम भी? नहीं, वोट तो हम लगाएंगे, जब होगा तब लगाएंगे, पहले नहीं लगाएंगे। अच्छा, जब होगा उसके बाद वोट दिखाएंगे कि हमने बनाया? नहीं, रोड जब बन जाएगा तब वोट लगाएंगे, मगर पहले नहीं दिखाएंगे आप? पहले नहीं दिखाएंगे। इन लोगों का तरह धोखाधड़ी वाला लोगों को गुमराह करने वाला काम नहीं करेंगे। विकास करके बोलेंगे कि विकास किया मैंने। खुद जनता बोलेगी नहीं विकास हुआ है, तो हमको बोलने का जरूरत भी नहीं पड़ेगा कि नहीं हम विकास कर रहे हैं। देखिए आप लोग, जब विकास होगा तो खुद वो लोग देखेंगे। नहीं, आखिर क्यों तृणमूल कांग्रेस क्यों चुना आपने? पूरे देश में बहुत बड़ी बड़ी पार्टियां हैं। देखिए, बंगाल में जो है ना फैसिलिटी, तृणमूल सरकार आदिवासी दलितों को कितना फैसिलिटी दे रही है। तो हम सोचते हैं कि
खबर है कोचाधाम प्रखंड अंतर्गत प्रखंड मुख्यालय से, जहां सम्स तबरेज वीडियो नए वीडियो हैं कोचाधाम प्रखंड के। हालांकि 2014 में पोस्टेड थे, अब फिर से कोचाधाम में फिर से आए हैं, जिनको लेकर तस्वीरें सामने आई है कि तरफ कुछ लाभुकों को शौचालय का पैसा नहीं मिल पाया था, किसी कारण से खाता में गड़बड़ी या खाता ऐसा कुछ दिक्कत आ जाने के कारण सही समय पे लाभुकों को भुगतान नहीं हो पाया, जिसको लेकर के सम्स तबरेज ने इसकी बड़ी पहल की और साथ साथ में पोस्ट ऑफिस के कर्मियों को बुलाकर जल्द से जल्द सुधार करने का निर्देश दिया। वहीं सम्स तबरेज की निगरानी में एक कार्य हुआ। कोचाधाम प्रखंड मुख्यालय में पहुंचकर संवाददाता ने बड़ी जानकारी दी। बताते चले कि सम्स तबरेज प्रखंड विकास पदाधिकारी के निगरानी में लाभुकों का जो है वो आधार और एवं बैंक खाते का सुधार करके उनको जल्द से जल्द भुगतान कराने का आदेश दिया। तो वहीं मौके पर मौजूद रहे तेरामारी पंचायत के मुखिया एवं पंचायत सचिव को लेते हुए प्रखंड विकास पदाधिकारी से संवाददाता ने फ़ोन पर बात की, तो उन्होंने जानकारी दी कि जल्द से जल्द सुधार करके खातों तक पैसा पहुंचाने का कार्य जारी रहेगा। अगली खबर की ओर ले चलते हैं। कोचाधाम प्रखंड से आ रही खबर है एफसीआई गोडाउन को लेकर। एफसीआई गोडाउन में किस तरह से कार्य हो रहा है, गुणवत्ता को लेकर कमियां सामने आई है। ऐसे में संवाददाता ने बड़ी जानकारी दी। कहीं न कहीं एफसीआई गोडाउन में विकास पर सिर्फ धरातल पर खानापूर्ति हो रहा है। ऐसे में प्रशासन पर सीधा सवाल तो खड़ा होता ही है। एफसीआई गोडाउन में किस तरह से कार्य करवाया जा रहा है, आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं। एफसीआई में रिपेयरिंग कार्य चल रहा है। एफसीआई गोडाउन हालांकि कुछ वर्ष पहले बनाया गया था, जिसकी हालत काफ़ी जर्जर अवस्था में थी। हमने इसको दिखाया भी था। अब लाइव 24 न्यूज़ संवाददाता ने पहुंचकर एक और जानकारी दी। अभी रिपेयरिंग कार्य चल रहा है, उसमें गुणवत्ता की कमी दिखी। हालांकि फ्लोर को तोड़कर पूरा साफ करके बनाना था, तो वहीं तोड़ने का काम किस तरह से खानापूर्ति करके किया जा रहा है। हालांकि कुछ पुराने मलबे को निकाल कर फिर से फ्लोर को नया सिरे से काम करना चाहिए था, मगर वैसे में खानापूर्ति देखने को मिला। विकास पर नीतीश कुमार के शासनकाल में, यानी सीधा यूँ के जिला प्रशासन की इतनी मनोबल बढ़ गई है कि बेहतर कार्य नहीं हो रही है, गुणवत्ता से कोसों दूर काम करवाया जा रहा है। ऐसे में सीधा प्रशासन पर सवाल खड़ा होता है कि प्रशासन अपनी निगरानी में बेहतर व्यवस्था पर क्यों नहीं कार्य करवा रही है। आप देख सकते हैं कि आखिर एफसीआई गोडाउन की हालत किस अवस्था में पहुंच गई है और किस तरह से व्यवस्थाओं पर कार्य करवाया जा रहा है। क्या किशनगंज प्रशासन के लिए सवाल नहीं खड़ा? ऐसे में बिल्डिंग निर्माण विभाग पर भी तो सवाल खड़ा होता ही है। यानी जिस तरह से विकास पर कार्य हो रहा है, कहीं ना कहीं कोचाधाम के एफसीआई गोडाउन के लिए कोई खास बेहतर देखने को नहीं मिला। ऐसे में प्रशासन पर सीधा सवाल खड़ा होना लाजमी है। बने रहिए लाइव 24 न्यूज़ पर। किशनगंज ब्यूरो रिपोर्ट।